गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज पूरी रात जो है इतना तूफान इतनी हवा, मतलब कि बहुत ज़्यादा आई। पेड़ काफ़ी टूटे हुए हैं पीछे, मतलब कि क्या ही बोले, पता नहीं भगवान क्या रुष्ट हो गए थे कि ऐसी पूरी तरह से मतलब कि रात भर हवा, सुबह 3-4 बजे तक। और यहाँ के हाल कुछ ऐसे है। यहाँ देखिए तो भी पूरा शायद फ्लड से जो है ऐसा हो गया हुआ है। पूरा ऊपर साइड कई पहाड़ों में फ्लड आया हुआ है। मतलब कि ना लाइट है, कुछ भी नहीं है। पूरी रात जो हवा चली थी ना, मतलब कि आवाज़ के साथ फुल पावर जोर से चली हुई थी। तो ध्यान दीजिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। जय शंकर, जय भोलेनाथ।